बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अली चौहान और आप देख रहे हैं अपने भाई का यूट्यूब चैनल चौहान मोटर्स एंड व्लॉग्स। आज हम आए हैं लाहौर रिंग रोड वाली मंडी पर और यहां पर मैं आपको जानवरों का विज़िट करवाऊंगा। लेकिन सबसे पहले आज हम आए हैं सलीम कैटल फार्म हाउस पर और यहां पर सबसे हैवी बुल्स हैं माशाल्लाह, बहुत प्यारे हैं और इन सब का मैं आपको एक एक करके सब जानवर का रिव्यू करवाऊँगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी अपने सब भाइयों से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ में लगे बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। ऐसा वीडियो देखी है कल की? बनाने से वीडियो दिखा जो ऑनलाइन इसकी सारी तेरी वीडियो चल रही है कल यूट्यूब से चल। हाँ लाल चलाना चाहिए डब्बे चलाना जितना मर्जी लो। मैं भी अभी दिखाता हूँ तेरी वीडियो चल रही है। भाई ये तो अच्छा ही बड़ा लग रहा है मुझे ये शेर।
आई हो फ्रेंड्स, आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी ज़रूर पसंद करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।